गाइस ये हमने पूरा फिटिंग कर दिया। अब इसको साउंड सुनते हैं कैसा साउंड इसमें आया, जो प्रॉब्लम था वो प्रॉब्लम गया कि नहीं। तो गाइस साउंड तो अच्छा हो गया। तो हाय एवरीवन, एक नए वीडियो पे स्वागत है। फ्रेंड्स मेरे पास में इंटॉर्क है, काफ़ी ज़्यादा एडिटिंग प्रॉब्लम, साउंड इसका इतना नॉइज़ आ रहा है इसमें कि आपको आवाज़ मैं सुना के दिखाऊंगा। तो क्या चीज़ का साउंड है ये फाइंड आउट करना है आपको। तो ऐसा अगर साउंड आए फ्रेंड्स, तो इसको कैसे आप सॉर्ट आउट कर सकते हैं, कैसे आप ठीक कर सकते हैं, मैं इस वीडियो पे बताऊंगा। ये जो साउंड है मैं बता रहा हूँ, वन वे जो मैग्नेट का वन वे होता है, क्लच वन वे बेयरिंग, इस उसी का आवाज़ है। इसके एक नट रहता है बड़ा, ऐसा नट ढीला हो जाने के बाद में, तो काफ़ी ज़्यादा इंटरनेट में वीडियो है। तो अलग अलग तरीक़े से अलग अलग छेनी मार के कोई टाइट कर रहा है, कोई ये टाइट कर रहा है। तो इसका एग्जैक्ट मतलब इसको कैसे टाइट देना है कि दोबारा कभी ये ढीला ना हो गाइस इसको। और इसको इंजन बिना खोले, इंजन खोले कोई कोई मैकेनिक कर रहा है, तो ये जो फाइबर है, ये फाइबर ये टूट जाता है। तो ऐसा नहीं करना है, इसको इंजन को पूरा आप फुल्ली डाउन कर लीजिए। उसके बाद आराम से इसका टॉप कवर खोल के, मैग्नेट कवर खोल के इसको टाइट देना है। और टाइट देने का मैं प्रोसेस बताऊंगा, और आसान एकदम टाइट होगा। इसमें ना छेनी मारने पड़ेगा, ना आपको दिक्कत करना पड़ेगा, सिर्फ आपको इंजन उतार के और टाइट देना है। मैं इस वीडियो पे सारा चीज़ कवर करेंगे और दिखाएंगे भी, और कैसे इसको टाइट देना है और कभी दोबारा एकदम ढीला नहीं होगा। एकदम फाइनली आप ऐसा मैं जैसे मैं बता रहा हूँ उस तरह अगर टाइट दीजिएगा तो दोबारा कभी ये ढीला होने का चांसेस ही नहीं है। अगर वन वे बेयरिंग अगर टूट गया तो वो अलग बात है, लेकिन नट कभी ढीला नहीं होगा। लेकिन आपको स्टेप जो बता रहे हैं, सेम स्टेप आपको फॉलो करना है और सेम स्टेप से टाइट करना है, तब जाके ये नट कभी ढीला नहीं होगा। तो वीडियो को आपको आखिर तक देखना होगा। तो चलिए जाके फटाफट मैं इंजन को बॉडी से अलग कर लेता हूँ, ठीक है। उसके बाद सारा प्रोसेस तामझाम मैं दिखाता हूँ कैसे टाइट करना है और क्या इसका प्रॉब्लम है। तो सबसे पहले आपको नॉइज़ सुनाते हैं कि इसका नॉइज़ कितना गंदा नॉइज़ है। डायग्नोस कभी कभी क्या नया मैकेनिक को क्या डायग्नोस करने नहीं सकता है कि इसमें मोबिल ख़त्म हो गया है ना क्या हुआ है। तो चलिए नॉइज़ पहले सुनाते हैं, आइए मेरा साथ में आइए। तो गाइस सुन पा रहे हैं इसका नॉइज़, काफ़ी ज़्यादा नॉइज़ है गाइस। आवाज़ तो सुन पा के आपको क्या समझ में आया, तो जल्दी से जाके कमेंट करो कमेंट बॉक्स में कि इस एग्जैक्ट इसी का आवाज़ है क्या दूसरा चीज़ का आवाज़ है। तो गाइस ऐसा बात नहीं है, इसी का ही आवाज़ है। तो चलिए मैं इसको करके भी दिखाते हैं और साउंड फिर से आपको सुनाएंगे जब करने के बाद, और टाइट करने के बाद में फिर से आपको साउंड सुनाएंगे। तो चलिए फटाफट में इसको जाके इंजन को अलग कर लेते हैं और आपको दिखाते हैं। तो गाइस इसी तरह आपको इंजन पूरा बॉडी से अलग कर लेना। उसके बाद ये साइड जो है पूरा खोलना है। ये फाइबर के लिए पूरा इंजन को उतारना पड़ता है, अदरवाइज नहीं तो ये फाइबर टूट जाएगा। अगर कोशिश करिए कि पूरा इंजन लगा हुआ मैं काम कर लूँगा, लेकिन ये फाइबर टूट जाता है। कभी गाड़ी पे टूट भी गया है। और ये रहा इंजन इसका, ये बॉडी सॉरी साइड में फेंका हुआ। तो अब इसको फटाफट इस साइड को ओपन कर लेते हैं, उसके बाद दिखाते हैं आपको कैसे इसको टाइट देना है। छीनी हथौड़ी नहीं मारना है इसमें। ये गाइस ये जो फाइबर ये पूरा खोलना पड़ेगा। ये देखिए एक बार कोई खोला था और ऊपर से इसको टाइट दे दिया था, इसीलिए ये टूट गया है। तो ऐसा नहीं करना है क्योंकि इसका फाइबर बहुत महंगा आता है और मिलता भी नहीं है। तो आपको पूरा इंजन ही उतार करके इस पोजीशन ऐसे दिखेगा, और ये मैग्नेट ओपन करके और ये सारा चीज़ खोल करके मैं देखिए काफ़ी ज़्यादा गंदा है इसमें पड़ा हुआ। आपको कूलर लेके ही खोलना है, अदरवाइज ठोक ठाक के नहीं खोलना है। जुगाड़ रहे तब अच्छा काम होता है। देखिए इस तरह कितना गंदा निकला फिर से। ये देखिए जॉइन भी इसका बच गया। आपको जॉइन बचा लेना है, अदरवाइज नहीं तो पूरा नया जॉइन लग जाएगा। और आवाज़ क्या चीज़ का है ये भी आपको दिखाते हैं। ये आपको समझ में नहीं आएगा। देखिए ये नट लूज है, देखिए है ना। और यहाँ पे जैसे पकड़ के ऐसे करिएगा तो टक टक आवाज़ उठेगा, आवाज़ कर रहा ना। तो इसी का ही
सेल्फ वन वे बेयरिंग जो होते हैं, ये बड़ा वाला नट ढीला होता है। अब इसको टाइट कैसे करना है, ये तो अगर इधर से टाइट करिएगा लॉक खोल के तो प्रॉपर टाइट नहीं होगा। तो इसको टाइट करने के लिए आपको वो साइड में जो फैन वेल्ट साइड है, वो साइड आपको खोलना है और उधर भी एक रेंच लगाना है और रेंच लगा करके इसको फुल्ली टाइट करना है। तो चलिए मैं दिखाता हूँ आपको। एक बार इसको निकाल के खोल के चेक कर लेना है कि वन वे वायरिंग या ठीक है या नहीं है। जब इतना खोलें तो फिर एक बार इन्फेक्शन कर लेना है, आपको चेक कर लेना है कि ये सही तरह से है कि नहीं है। उसके बाद इसको टाइट दे देना है। लगाने का कोई डायरेक्शन नहीं है, आप किधर के साइड में लॉक पे पुश कर देना। ये साइड आपको एक रेंच लगा लेना और बॉडी पे कहीं भी टच कर लेना फ्रंट पेल पे, और दूसरे साइड में एक रेंच ले लेना। इस तरह मैं दिखा रहा हूँ आपको टाइट करके। इसको आराम से टाइट देना एकदम। इसको पहले कहीं पे लगा देते हैं और इसको एकदम परफेक्ट टाइट हो जाएगा और कभी ही ढीला नहीं होगा। अदरवाइज सीनी छेनी होने से नहीं करना है आपको। तो गाइस ये परफेक्ट टाइट हो गया। उसके बाद यहाँ पे जो लॉक है उसको लॉक को लॉक कर देना है। बस जैसे आप खोले थे सेम उस तरह फिटिंग कर देना है। इसका प्रॉब्लम बराबर के लिए सॉल्व हो गया। ये कभी ढीला नहीं होगा और दोबारा। और अगर इतना नहीं खोलने के बाद अगर आप चाहिए कि मैं इधर खोल करके टाइट कर लूँगा, लेकिन फिर बाद में लूज हो जाता है क्योंकि इसका जो परफेक्ट जो टाइट होता है टाइट होता नहीं है। इतना खोल के करिएगा तो ये टाइट हो जाएगा। तो चलिए फिटिंग करते हैं। तो ये इन्फॉर्मेशन कैसी लगी आपको? अगर अच्छा लगी तो चैनल को सब्सक्राइब करके जाना और दूसरे नए फ्रेंड्स तक वीडियो को शेयर करना। आप लोग शेयर नहीं करते हैं और एक लाइक